आज हम बाईपास करेंगे सैमसंग J5 एंड्रॉयड 6.0.1 FRP लॉक वाईफाई कनेक्टेड। चलिए दिखा देते हैं। जी ये रहा गूगल लॉक लगा हुआ है। यहाँ से होम स्क्रीन पे जाएंगे, टॉक बैक इनेबल करेंगे, स्क्रीन को प्रेस रखेंगे 2 फिंगर से टॉक बैक इनेबल करने के लिए। अब यहाँ से टॉक बैक सेटिंग में जाएंगे, सिंगल टैप एक्टिवेशन इसको इनेबल करेंगे। टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग्स यहाँ क्लिक करेंगे, ये सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सैमसंग फॉर सेटिंग्स फॉर सैमसंग टेक्स्ट टू स्पीच सेकंड नंबर, ये अब यहाँ वर्जन पे क्लिक करेंगे। अब हमारे पास गैलेक्सी स्टोर ओपन हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। अब यहाँ सर्च करेंगे सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र। इससे पहले टॉक बैक को सस्पेंड कर देते हैं। टॉक बैक 3 टाइम होम बटन को प्रेस करेंगे। ये सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र इसको अपडेट देंगे। मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ, वीडियो पॉज होगी ताकि अपडेट कंप्लीट होने में टाइम लगता है। तो सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र अपडेट हो चुका है, इंस्टॉल हो रहा है। सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र अपडेट हो चुके हैं, इसे ओपन करेंगे। अब यहाँ सर्च करेंगे efrp.me, साइट ओपन करेंगे। ये रहा। अब यहाँ से गूगल अकाउंट मैनेजर 6 डाउनलोड करेंगे। और FRP बाईपास इसको डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड्स पे जाएंगे, यहाँ से गूगल अकाउंट मैनेजर इसे इंस्टॉल करेंगे। एक्सेस देंगे, इसे इंस्टॉल करेंगे। FRP बाईपास इसे इंस्टॉल करेंगे। इसे ओपन करेंगे, 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे, ब्राउज़र साइन इन, ओके। यहाँ पर गूगल अकाउंट एंटर करेंगे। पासवर्ड में एंटर कर देता हूँ, पासवर्ड एंटर कर दिए।
हमारे पास अकाउंट ऐड हुआ। अब मोबाइल को रिस्टार्ट करेंगे। मोबाइल रिस्टार्ट हो चुका है। चलिए ये आप देख सकते हैं अकाउंट एडेड। Not now. Skip. Skip. Finish. तो जरा हमारे पास सैमसंग J5 सक्सेसफुली बाईपास हुआ। आपको दिखा देता हूँ। सैमसंग J5 SM J500F सॉफ्टवेयर वर्जन 6.0.1। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।